पाक अधिकृत कश्मीर में आज शाम भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 6.3 आंकी गई। इस भूकंप का असर उत्तर भारत, दिल्ली और एनसीआर में भी दिखा। भूकंप का केंद्र पाक अधिकृत कश्मीर का जाटलान इलाका बताया गया है। यह मीरपुर के करीब है। देखिए, आज शाम को 4:32 पर एक अर्थक्वेक आया जिसका एपिसेंटर रहा पाकिस्तान, इंडिया, J&K स्टेट बॉर्डर के आसपास, और इसका रिक्टर स्केल पर रहा ये 6.3, और इसका लैटिट्यूड रहा 32.9 डिग्री नॉर्थ, और लॉन्गिट्यूड रहा 73.7 डिग्री ईस्ट। इसको हमने देखिए खुद भी फेल्ट किया है, यहाँ पे फील किया गया है, दिल्ली तक भी, और पूरा पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, J&K वगैरह में सब में फील किया, नॉर्थ इंडिया। नहीं, देखिए पूर्वानुमान अर्थक्वेक का पॉसिबल नहीं है अभी तक।